अगर आप डेयरी फार्मिंग में प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो इन 3 बातों का ध्यान रखिए। सबसे पहले आपके पास भैंसों का जो दूध निकलेगा उसको बेचने का सही तरीका अपनाएँ ताकि आपका बिज़नेस प्रॉफिट में चल सके। दूसरी बात, आपके पास जो वेस्ट निकलेगा गोबर, उस पे प्रोसेसिंग करके उसके प्रोडक्ट्स बना के या उसकी खाद बना के बेचो ताकि उससे भी आपको पैसे मिल सके। और रही तीसरी बात, आपके जानवरों को जो चारा लगता है वो अपने खेत में उगाने की कोशिश करो ताकि आपका चारा पे होने वाला खर्च कम हो जाए। तो ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब।